जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गहि पाए परिहरि बारि विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विधाता तब तजि दोष गुण मनुराता। काल स्वभाव करम बरियाई भले ओ प्रकृति बस चुकाई भलाई। विधाता जब इस संसार का हंस का सा विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारे हरि जन जी मिले ही दल दुख दोष विमल जसु देहि। खलऊ करहि भल पाए सुसंगु मिटाई न मालिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखि सुबेश जग बंचक जेऊ बेश प्रताप पूजियहि तेऊ। उघरहि अंत न हो निबाहु कालन में जे मेरा वन राहु। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता। जैसे काल नेम रावण और राहु का हाल हुआ। किए हो कुबेशु साधु सन मानु
जिमि जग जामवंत हनुमानु हानि कुसंग सुसंगत लाहू लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है। जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ाई राज पावन प्रसंगा की चहि मिलाई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी सुमिरहि राम देहि गनि गारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ भी जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति कालिख होई लिखिए पुराण मंजुम से सोई। सोई जल अनलय नील संघाता होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है। वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट पाए कुजोग सुजोग होहि कुवस्तु सुवस्तु जग लखहि सुलक्षण लोग।